भाई बिल्ट इन माइक्रोवेव का बता दें, बिल्ट इन माइक्रोवेव का बता दें। जैसे ही सर्दियां आती हैं या फिर गैस की शॉर्टेज स्टार्ट होती है, बिल्ट इन माइक्रोवेव की सेल के अंदर कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इजाफा हो जाता है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिल्ट इन माइक्रोवेव सीरीज़ की एक नई एपिसोड। तो ये है डॉलिंस कंपनी का 25 लीटर्स का बिल्ट इन माइक्रोवेव अवन। अच्छा, अब इसको बिल्ट इन क्यों कहते हैं? बहुत से लोगों ने अपने किचन के अंदर स्पेस रखवाई हुई होती है बिल्ट इन माइक्रोवेव के लिए, तो ये बिल्ट इन माइक्रोवेव बिल्कुल फ्रेम की तरह उसके अंदर एडजस्ट हो जाता है। ये एक आम माइक्रोवेव के मुकाबले में ज़्यादा एफिशिएंट भी होता है। इसके अंदर कुकिंग भी हो सकती है, ग्रिलिंग भी हो सकती है, डीफ्रॉस्टिंग भी हो सकती है और इसके अंदर प्री लोडेड बिल्ट इन रेसिपीज़ भी हैं। ये 1000 वाट का होता है और 2 साल की कंप्लीट वारंटी के साथ आता है, जो कि एमहनी ट्रेडर्स की एक्सक्लूसिव सेल में रेडीली अवेलेबल है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं बिल्ट इन माइक्रोवेव लेने का, तो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए।